मेरे पीछे ये जो स्विमिंग पूल है, ये दुनिया का सबसे गहरा स्विमिंग पूल है, वर्ल्ड्स डीपेस्ट पूल। ऊपर से देखने में काफी नॉर्मल लग रहा है, लेकिन एक्चुअली में ये 60 मीटर्स डीप तक जाता है, और आज हम इसमें डुबकी लगाने जाएंगे। So there, it seems so empty, probably because it's a very new activity. And not many people actually can do the diving. Yeah. It's 14 million liters of water, and they are circulated through the filter room every 6 hours. So 4 times a day, every water molecule is running through the filter. So it's very, you can actually kind of feel the current inside. Crazy. And how many floors deep would you say it is? From the surface and down where the motorbike is, that's 12 meters. Only 12 meters. Floors, yeah. Okay. Yeah. Okay. So it's like five times. 10 floors, I think. Yeah. You have a nice view. Yeah. इनका यहाँ बाथरूम और चेंजिंग रूम भी बड़ा ही फ्यूचरिस्टिक सा है, सब कुछ नया बना हुआ है। We need the passcode. Restricted access. How do we go up? We need the passcode for it. Are you ready for the mission? Yes. A lot of diving accidents actually happens in the surface. Uh-huh. The surface is quite dangerous in many circumstances. So these guys can help if there's any issues on the surface. 20 meters, we have these two red bells where you can actually go in and surface. So you can remove your regulator and your torque inside if you want. Oh really? Wow, that's crazy. We are monitoring the oxygen level and the carbon dioxide, so it stays within the safe limits, and we can send down fresh air. Where is this for? The oxygen level of the inside the web well. We are monitoring the oxygen level. Okay. You can see that someone is in trouble or someone needs to come up. We can speak. Yeah. We play music in the water. Yeah. Well. We have loudspeakers all over the facility, so that's gonna be a quiet kind of background music आप सोचो ये एक बहुत ही नया पूल है, ये सिर्फ जुलाई 2021 में खुला था दुबई में, एक नई अट्रैक्शन है। आप पूछोगे कि इतनी नीचे जाने की जरूरत क्या है, क्योंकि स्कूबा डाइविंग की जो लिमिट होती है वो 40 मीटर तक होती है, तो 40 मीटर से ज्यादा वैसे भी नीचे नहीं जा सकते स्कूबा डाइव करते वक्त, तो 60 मीटर का क्या तुक बना। ये ट्रेनिंग में बहुत काम आता है अगर आप फ्री स्टाइल डाइविंग करते हो, जो बिना ऑक्सीजन टैंक के आप डाइविंग करते हो, बिना किसी एयर के, जो लोग सीधा पानी के अंदर जाते हैं उनकी ट्रेनिंग के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो 60-70-100 मीटर तक भी जा सकते। और ये पूल बोरिंग सा भी बना सकते थे, नॉर्मल दिखने वाला भी बना सकते थे, लेकिन उन्होंने बहुत ही इंटरेस्टिंग चीजें डाल दी हैं इस पूल के नीचे। बहुत सारे अलग अलग आर्टिफैक्ट्स हैं, प्रॉप्स हैं, जैसे कि एक बाइक है नीचे, एक मर्सिडीज की गाड़ी है, बहुत सी इंटरेस्टिंग डिटेल्स डाली हैं। अब हम नीचे जब स्कूबा डाइव करने जाएंगे तब आप देख सकोगे। द वर्ल्ड्स डीपेस्ट पूल इज ओनली दिस मच डीप इन द बिगिनिंग। यहाँ दिखने में लग रहा है कि पैरों जितना ही डीप है, लेकिन अभी वहां जाकर एक्चुअली वे 60 मीटर डीप है। शुरुआत कम से होती है। Because this shell is the shallow. Yeah. Down to this is level 12. Uh-huh. Where this bench is 15 meters. Uh-huh. And then obviously it goes all the way down to 60. But before we swim in, first of all, we are gonna go in up in the shallow. Uh-huh. This is where you have the slope here. We're just gonna walk in. Well, what I'm looking for is that I have someone that resembles 32%. 32%. Yeah. Few moments later. 31. 12 seconds later. And that's fine. Yeah, it doesn't have fine. To be precise. Yeah. I'll write this on the sticker. Yeah. 31.1 and my initials. Yeah. नॉर्मली हम डाइव्स में नॉर्मल एयर सिलेंडर यूज करते हैं जिसमें 21% ऑक्सीजन होती है, लेकिन इसमें स्पेशल नाइट्रोक्स सिलेंडर यूज करेंगे, इसमें 31% 32% के अराउंड ऑक्सीजन है,
इसकी मदद से हम ज्यादा देर पानी के अंदर रह सकते हैं। और मैं 30 मीटर्स तक जाऊंगा क्योंकि मेरे पास जो है वो एडवांस सर्टिफिकेशन है स्कूबा डाइविंग की, यूली के पास जो है वो बेसिक सर्टिफिकेशन है। तो यूली 18-20 मीटर तक जाएगी, मैं 30 मीटर्स तक जाऊंगा। नमस्कार दोस्तों, हमारी इस पूरी दुबई ट्रिप और इस डीप डाइव को ऑर्गेनाइज करवाने के लिए मैं धन्यवाद करना चाहूंगा पिक योर ट्रेल का, एक न्यू एज ट्रैवल कंपनी जो आपको 100% कस्टमाइज्ड और पर्सनलाइज्ड वेकेशन पैकेजेस बनाकर देती है। यानी अपनी वेकेशन में आप वही चीजें करो जो आपको करनी है, तो उन पैकेज टूर्स की बसों में घूमने की जरूरत नहीं है। पिक योर ट्रेल इसके लिए बहुत बढ़िया वेबसाइट है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और कुछ बहुत ही जबरदस्त डील्स हैं इनकी वेबसाइट पर, लिंक पर क्लिक करके आप चेकआउट कर सकते हैं, आप अपनी नई नेक्स्ट वेकेशन प्लान कर सकते हैं। That's some pretty cool and heavy camera equipment there. That's what they used to film us. So how was it? It felt like being in a dream, you know. It's I don't think there's any other place where you can experience zero gravity feeling. Almost felt like being in space also, like how the astronauts move through their space shuttles, because there was everything. There was an apartment down there with a kitchen, a dining table and a place to eat popcorn, and so surreal actually. तो ये जो डाइव थी ये ना सिर्फ डीपेस्ट पूल में डाइव थी, बल्कि ये कहते हैं सेफेस्ट डाइविंग जगह भी है ये दुनिया की, क्योंकि देखो कितनी टेक्निकल इक्विपमेंट है यहाँ पर। दो स्पेसेस हैं यहाँ पर जहाँ पर आप पानी के अंदर रहते रहते ऊपर आ सकते हो, एक 20 मीटर पे, एक 6 मीटर पे। 20 मीटर पे जब ऊपर आते हो हमारी आवाज़ जो है ना वो बिल्कुल ऐसी हो जाती है, हीलियम में जैसी होती है, कार्टूनिश तरीके की आवाज़ हो जाती है, क्योंकि एटमोसफेयर का प्रेशर वहाँ पर 3 गुना ज़्यादा होता है एज़ कम्पेयर टू यहाँ पर। और ये ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड उन्हीं स्पेसेस की ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड मेजर कर रहा है कि इन जगहों में जब हम ऊपर उठ के आते हैं तो कितनी ऑक्सीजन है वहाँ पर, कॉन्स्टेंटली मेजर करके रखते हैं। 1000 ppm से ज़्यादा जाना अच्छा नहीं होता, तो ये इसे ऑक्सीजन की परसेंटेज को बढ़ा देते हैं। यहाँ पर ढेर सारे कैमराज लगे हैं, हम देख सकते हैं 50 कैमरा, 51 कैमरा, 46 अलग अलग कैमराज लगे हुए हैं जो सब कुछ नीचे मॉनिटर करके रखते हैं ताकि बिल्कुल भी किसी चीज का खतरा ना हो। ओवरऑल ये बहुत ही जबरदस्त एक्सपीरियंस था, ऐसी चीज शायद ही कहीं पर एक्सपीरियंस करने को मिलेगी। और अगर आप यहाँ पर आओ, आपके पास स्कूबा डाइविंग की सर्टिफिकेशन नहीं है, तो आप यहाँ पे इनकी ट्रेनर डाइव भी कर सकते हो जो बिना सर्टिफिकेशन के करी जा सकती है, अप 12 मीटर्स डीप तक जा सकते हो। और ज़्यादातर इनकी जो चीज़ें हैं पानी के अंदर वो ज़्यादा डीप नहीं है, वो शैलो ही बना रखी है। और अब हम एक और बड़ी ही स्पेशल जगह पर आए हैं एक स्पेशल एक्टिविटी करने, जिसका नाम है डिनर इन द स्काई। तो ये जो क्रेन देख रहे हो आप पीछे, हम इस क्रेन के ऊपर लटक कर डिनर करेंगे। Too high? That seems photoshopped. Look at the photoshop. I find this way worse than skydiving. Why? At least I had a parachute. Welcome everyone to Dinner in the Sky. My name is Az, I'll be your safety supervisor. A couple of safety rules you need to know before we go up. दो बेल्ट हम बांध रखे हैं, एक यहाँ से
और एक पेट से भी आ रखी है। Wow, we are getting up. How do you feel? ना बोल सकता है, ना समझ सकता है और ना ही कुछ महसूस कर सकता है। पीछे फेरिस व्हील दिख रहा है और सनसेट होने लग रहा है और हम ऊपर उठे ही जा रहे हैं। That's it. Is this the height? बहुत ही जबरदस्त व्यू है यहाँ से। मुझे तो यहाँ पर काफी मजा आ रहा है लेकिन कॉन्स्टेंटली यहाँ हाथ पकड़ के बैठी हुई है, हाथ में खरोच आ गई है। लेकिन यहाँ पर बैठ के अटलांटिस का व्यू दिख रहा है, बुर्ज अल अरब दिख रहा है और बुर्ज खलीफा भी दिख रहा था, अभी थोड़ा सा गायब हो गया पीछे। इसमें अपनी सीट भी पीछे कर सकते हो और लेटा भी जा सकता है वैसे। और सबसे अच्छा व्यू तो वहाँ आ रहा है सनसेट का, यहाँ पे फेरिस व्हील दिख रहा है। Sunset is almost happening. Oh my God, thank you. This is how much it can lean back. Now you can go, right? Now I can. From here, the same thing, man. Let me break some.